आखिरकार अल्लाह ताला ने खाने काबा की हिफाजत के लिए सारे परिंदों को छोड़कर अबाबील को ही क्यों भेजा, तो चलिए बताते हैं। अल्लाह ताला ने काबे की हिफाजत के लिए सभी परिंदों को छोड़कर अबाबील को इसलिए भेजा क्योंकि अबाबील 10 महीनों तक बिना जमीन पर पैर रख के उड़ सकता है। अबाबील दुनिया का एक ऐसा परिंदा है जो उड़ते हुए हवा में ही सो सकता है और हवा में कुछ देर पर हिलाने के बाद अबाबील हवा में उड़ता ही चला जाता है। अबाबील 20 सालों तक जिंदा रह सकता है। अबाबील हवा में ही अपनी खुराक खा लेता है। इसके अलावा अबाबील 65 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ सकता है और तकरीबन 14,000 किलोमीटर तक बिना रुके उड़ सकता है। इस परिंदे के लिए एक दफा कमेंट में सुभान अल्लाह जरूर लिखें।